नमस्कार, कुमार संजीत टेक्निकल में आपका स्वागत है। आज जो वीडियो लेकर आया हूं, आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं। तो पहले मैं आप इस नंबर पर मैं कॉल करके दिखा देता हूं किस तरह से रिंगटोन बजता है। इसके बाद मैं वीडियो रिंगटोन सेट करके बताऊंगा। तो पहले मैं इस पर मैं कॉल लगा लेता हूं। देख रहे हैं, ये मैं कॉल लगा दिया। इस तरह से रिंगटोन बाज रहा है। सब्सक्राइब कीजिए कुमार संजीत टेक्निकल चैनल को, इस बेल आइकन को दबाकर ऑन कर लीजिए मेरा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। इसके लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। इस एप्लीकेशन का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलते अपने एंड्रॉयड फ़ोन के मेनू को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अपने गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ऊपर सर्च कर देना है VUIING और ऊपर सर्च कर देना है। तो इस आइकन को देख लीजिए, उस पर आ गया वीडियो रिंगटोन। इसको मैं पहले से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लिया हूँ, इसलिए ओपन मांग रहा था। तो मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। इस तरह से आइकन आ जाएगा। इसके बाद गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, सेटिंग थोड़ा करना है। देखिए ये परमिशन लिखा है, इधर देखिए लेफ्ट राइट साइड में सेटिंग का सेट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर अलाउ कर देना है, अलाउ करते जाना है। इसके बाद देखिए ड्रा वीडियो है, इस पर क्लिक कर देना है। सेट पर ACT लिखा है, यहाँ पर इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद फिर देखिए ऑडियो लिखा है, यहाँ ऑडियो पर भी सेट लिख पर क्लिक कर देना है। इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद देखिए नोटिफिकेशन एक्सेस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक कर इसको भी इनेबल कर देना है। यहाँ पर परमिशन दे देना है, इनेबल देखिए, फिर अलाउ कर देना है। यहाँ पर ऑल सेट पर क्लिक कर देना है। अब हमारा सेट हो गया। अब इसके बाद मैं इस पर कॉल लगाकर आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से काम करता है। तो चलिए मैं इस पर कॉल लगाकर फिर ट्राई में करके प्रूफ करके दिखा देता हूँ। देख रहे हैं ये किस तरह से हो रहा है। मैं अपने वाइब्रेशन में किया हूँ। इसको मैं अभी यहाँ ऊपर से आवाज़ दे देता हूँ। इसके बाद फिर मैं कॉल लगाकर आपको दिखा देता हूँ किस तरह से काम करता है। तो मैं काट दिया। फिर इसका एक बार और मैं ट्राई करके लगाता हूँ। देख रहे हैं, इस तरह से आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं। और ये क्या होगा, जब कोई कॉल करेगा तो ये ऑटोमेटिक आपका वीडियो चेंज होता जाएगा। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक करना ना भूलें। अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय भारत।